अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, माय नेम इज़ कैसर इकबाल फ्रॉम द रीडर्स हाफजाबाद। टुडेज टॉपिक इज अब क्लास 9 केमिस्ट्री चैप्टर नंबर 4 कोवलेंट बॉन्ड के मुतालिक जो है आज हम स्टडी करेंगे। कोवलेंट बॉन्ड नॉर्मली इज दैट बॉन्ड दैट इज फॉर्म बिटवीन द एलिमेंट्स ऑफ ग्रुप 13 टू ग्रुप 17। जब ग्रुप 13 और ग्रुप 17 के एलिमेंट्स को कंबाइन किया जाए तो इनके दरमियान हमेशा कोवलेंट बॉन्ड बनता है। कोवलेंट बॉन्ड को डिफाइन करें, इसकी डेफिनेशन है द टाइप ऑफ बॉन्ड व्हिच इज फॉर्म्ड ड्यू टू द म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन बिटवीन द बॉन्ड एटम्स। ऐसा बॉन्ड जिसमें दो एटम्स मिलकर अपने आखिरी शेल के इलेक्ट्रॉन्स को म्यूचुअली शेयर करें, म्यूचुअली मीन दोनों मिलकर, तो ऐसे बॉन्ड को हम क्या नाम देंगे, कोवलेंट बॉन्ड का नाम दिया जाता है। कोवलेंट बॉन्ड की इंडिकेशन होती है कि इसको हमेशा शॉर्ट स्ट्रेट लाइन के साथ जो है वो इंडिकेट किया जाता है। अब चीज़ है कि ये बॉन्ड बनता किस तरह, इस बॉन्ड की फॉर्मेशन में अगर आप इस पिक्चर को गौर से देखें तो इसमें हमारे पास दो एटम्स हैं। इस एटम के अंदर दिस वन इज द न्यूक्लियस एंड दिस इज द होल सर्कमफेरेंस ऑफ दिस एटम, ये इसका वैलेंस शेल सपोज करते हैं। ये दूसरा एटम है, इसका ये होल एटॉमिक साइज है और इसका वैलेंस शेल कंसीडर करते हैं। इसकी बाउंड्री के वैलेंस शेल के अंदर इलेक्ट्रॉन मौजूद है, इधर भी इलेक्ट्रॉन मौजूद है, सो बोथ ऑफ दीज एटम्स हैव वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स। इलेक्ट्रॉन दोनों नेगेटिव होते हैं, बोथ आर सिमिलर चार्जेस, सो द सिमिलर चार्जेस ऑलवेज रिपेल ईच अदर। The nuclei of both atoms have a repulsive force and also there is a repulsive force between the nuclei, between the electrons of both atoms. इसी तरह repulsive forces के साथ साथ यहाँ पे कुछ attractive forces भी हैं। The force of attraction that emerges between the nuclei of one atom and the electron of the other atom. Simultaneously, the nuclei of this atom will attract the electron of this atom. तो यहाँ पर at a time atom के अंदर दो forces emerge हो रही हैं। Number one, the attractive forces that appear between the nuclei of one atom and the electron of other atom. There is also a repulsive force that emerge between the similar charges. अब bond की formation basically इस तरह होती है कि both the atoms come close together where their attractive forces dominate over their repulsive forces. मतलब जहाँ पे उनकी जो repulsive forces हैं उनके attractive forces के ऊपर dominant ना हो रही हो, तो एक distance के ऊपर रहते हुए हमेशा covalent bond की formation होती है। Covalent bond जो है इसको हम multiple types के अंदर divide करते हैं। There are few basic types of covalent bonds. The types of bonding normally depend over the shared pair of electrons between the bonded atoms. Single covalent bond, there is a double covalent bond and the triple covalent bond. So these are the basic types of covalent bonds. First of all, we discuss about the single covalent bond. इसको हम define इस तरह करेंगे, a bond that is formed by the mutual sharing of one electron by each bonded atom is called single covalent bond. इसको हम short straight, single short straight line के साथ indicate करेंगे। हमारे पास दो atoms हैं, this one is the chlorine and this one is the hydrogen atom. Chlorine have the valence shell electrons, there are 7 valence shell electrons indicated here and the hydrogen have one valence shell electron. So in order to complete the octet, chlorine require one electron और अपना duplet complete करने के लिए valence shell में two electron करने के लिए hydrogen also required one electron. So both of these atoms hydrogen and chlorine one electron to complete their duplet and octet. So both of these atoms come close together and they mutually share their electron, so one electron of each bonded atom is involved in this bonding, so this is called single covalent bond. Here in second example, methane, in which one single carbon atom
म्यूचुअली फॉर्म अ सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड विद अदर फोर हाइड्रोजन एटम्स, क्योंकि कार्बन के पास वैलेंस शेल में फोर इलेक्ट्रॉन होते हैं जिनको हमने ब्लू से इंडिकेट किया हुआ है। हाइड्रोजन के पास एक एक इलेक्ट्रॉन होते हैं, कार्बन को एट इलेक्ट्रॉन करने के लिए फोर इलेक्ट्रॉन रिक्वायर्ड है और हाइड्रोजन को वैलेंस में टू करने के लिए एक एक इलेक्ट्रॉन रिक्वायर्ड है। तो इस तरह एक कार्बन का एटम फोर हाइड्रोजन एटम के साथ एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं, सो दिस इज नोन एज सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड। अगर हम डबल कोवेलेंट के ऊपर बात करें तो डबल कोवेलेंट बॉन्ड के अंदर इसको डिफाइन इस तरह करेंगे, अ बॉन्ड दैट इज फॉर्म बाय द म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ टू इलेक्ट्रॉन्स बाय ईच बॉन्डेड एटम इज कॉल्ड डबल कोवेलेंट बॉन्ड। इसका मतलब अगर दोनों एटम्स अपने आखिरी शेल के दो दो इलेक्ट्रॉन शेयर करें तो क्या कहलाएगा, डबल कोवेलेंट बॉन्ड कहलाते हैं। इसमें ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन के आखिरी शेल के अंदर सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं, दूसरे ऑक्सीजन के पास भी सिक्स इलेक्ट्रॉन्स हैं, सो इन ऑर्डर टू कंप्लीट द ऑक्टेट बोथ ऑफ दीज एटम्स कम क्लोज टूगेदर एंड दे म्यूचुअली शेयर देयर टू इलेक्ट्रॉन्स ऑफ देयर वैलेंस शेल। सो दोनों एटम्स दो दो इलेक्ट्रॉन म्यूचुअली शेयर कर रहे हैं, इसलिए इसको हम डबल कोवेलेंट बॉन्ड का नाम देंगे। सेकेंड एग्जाम्पल में देखें, आपके पास इथीन है, इस इथीन के अंदर कार्बन जो है अपने दो इलेक्ट्रॉन्स दो हाइड्रोजन एटम के साथ इंडिकेट कर रहे हैं। देखें एक एक लाइन ड्रॉ की हुई है, इसका मतलब बिटवीन कार्बन और हाइड्रोजन सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड है, जबकि कार्बन कार्बन के दरमियान में हमने टू शॉर्ट स्ट्रेट लाइन इंडिकेट की है, इसका मतलब कार्बन कार्बन दो दो इलेक्ट्रॉन्स को शेयर कर रहे हैं, इसलिए बिटवीन कार्बन कार्बन कौन सा होगा, डबल कोवेलेंट बॉन्ड कहलाएगा। तो हमने जैसे कहा था कि डबल कोवेलेंट बॉन्ड को इंडिकेट करते हैं टू शॉर्ट स्ट्रेट लाइन के साथ, तो इसके अंदर हम टू शॉर्ट स्ट्रेट लाइन यूज करते हैं। इसके बाद हमारे पास ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड आएगा। ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड इज नॉर्मली डिफाइंड एज द बॉन्ड दैट इज फॉर्म बाय द म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ थ्री इलेक्ट्रॉन्स बाय ईच बॉन्डेड एटम इज नोन एज ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड। इसको हम थ्री शॉर्ट स्ट्रेट लाइन के साथ इंडिकेट करेंगे। इसकी दो एग्जांपल्स हैं, हमारे पास नाइट्रोजन हैव फाइव इलेक्ट्रॉन्स इन द वैलेंस शेल, सो अदर नाइट्रोजन एटम आल्सो हैव फाइव इलेक्ट्रॉन इन द वैलेंस शेल, सो बोथ ऑफ दीज एटम्स रिक्वायर थ्री इलेक्ट्रॉन्स टू कंप्लीट द ऑक्टेट। Both of them come close together and mutually share their three three electrons, so that is known as triple covalent bond. दूसरी example में हमारे पास triple covalent bond में ethyne का molecule है। Ethyne के अंदर देखें carbon एक electron hydrogen के साथ share कर रहे हैं, remaining three electrons अपने ही carbon atom के साथ share कर रहे हैं, so both these carbon atoms mutually share their three electrons. So this is known as triple covalent bond. So dear students, this one is the today's topic about the covalent bonding. तो आपने इसके अंदर covalent bond को याद करना है, उसकी definition याद करनी है, उसके formation को देखना है, उसके types को detail के साथ आपने सारे का सारा याद करना है। ये आपका homework होगा। लर्न करेंगे कंप्लीट कोवेलेंट बॉन्ड को और कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस आप अपनी नोटबुक पर राइट करेंगे। हाउ कोवेलेंट बॉन्ड इज फॉर्म्ड, व्हाट इज बॉन्ड पेयर, एंड राइट एनी थ्री एग्जांपल्स ऑफ दिस रिलेटेड टॉपिक, मतलब जो आपने सिंगल डबल और ट्रिपल बॉन्ड पढ़ा है इससे रिलेटेड आपने इनकी एग्जाम्पल्स अदर देन टॉपिक जो लेक्चर में एक्सप्लेन हुई है वो आपने राइट करनी है। ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स।